नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू गंगवार आपके अपने YouTube चैनल अथर्वा स्टडी पॉइंट में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, जैसा कि हम इंग्लिश रीडर बुक में पहले ही ए और ई की मात्रा का ज्ञान कर चुके हैं। आज बेटा साउंड ऑफ वावेल आई का उपयोग बेटा कहाँ कहाँ करते हैं या किस रूप में कर सकते हैं। एक तो छोटी ई की मात्रा के रूप में आई जहाँ पर लिखा हो, बीच में आया हो दो शब्दों के बीच में, या फिर छोटा आ। अगर ए शब्द आ रहे हैं तो वहाँ पर आई का यूज होगा। एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर लीजिए, लिखो। अब कोई शब्द लिखना है हमको, बिट लिखना है। क्या लिखना है? बिट। तो देखिए बेटा, बी आई से छोटी की मात्रा और ट, बिट। अब यहाँ पर देखिए बेटा, के आई टिकट लिखना है तो छोटी की मात्रा लग जाएगी आई से किट। अब यहाँ पर बेटा आई। अब देखिए बाइट, तो बेटा बा ईट। काइट, का ईट, काइट। अब छोटे आ का देखिए, एस एच आई आर टी। देखिए एस एस से बनेगा सा। हमारा आई क्या होगा? आ में चेंज हो जाएगा यहाँ पर छोटा और आर और टी, आर ऊपर टंग जाएगा तो जाएगा क्या हो जाएगा हमारा शर्ट। तो देखिए बेटा, आज हम इसी तरीके से इसका प्रयोग करेंगे। अब वावेल आई का उच्चारण विभिन्न शब्दों में अलग अलग प्रकार से किया जाता है। अभी बेटा जो चित्र दिए हुए हैं इनको पहचानो। एफ आई जी, फिग। फिग माने अंजीर। अंजीर बेटा बहुत ही लाभदायक होती है। बच्चे हों चाहे बूढ़े हों चाहे जवान, कोई भी नहीं अगर खाए अंजीर को तो स्वास्थ्य बहुत ही बढ़िया बनता है इससे और ठंडी होती है। एल आई डी, लिड। लिड मीन्स ढक्कन। एच आई डबल एल, हिल। हिल मीन्स पहाड़ी। एस एच आई पी, सिप। सिप मीन्स जलयान। अब देखिए बेटा, इसमें यहाँ पर जो आई का प्रयोग हुआ है वो किस मात्रा में हुआ है? छोटी की मात्रा में। किस में हुआ है? छोटी की मात्रा में। देखिए इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, सभी में किसमें? छोटी की मात्रा में उपयोग हुआ। सॉरी। अब आई की ध्वनि का उपयोग आई में करेंगे। जैसे हमने आपको बताया के आई टी ई, काइट। तो का बड़ा का डंडा, ई ट, काइट। यानी इसकी मात्रा और इसको मिला के क्या हो जाएगा? काइट। काइट मीन्स पतंग। सी एच आई एल डी, चाइल्ड। चाइल्ड मीन्स बच्चा। देखिए यहाँ पर भी देखो आ गया। के एन आई एफ ई, नाइफ। नाइफ मीन्स चाकू। यहाँ पर देखिए आई, तो क्या हो गया? यहाँ पर भी यूज हुआ है। देखो एन आई एन ई, नाइन। देखिए आई, यहाँ पर भी यूज हो रहा है, नाइन। बच्चों, जिसने भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड वीडियो को शेयर करें। चलिए बच्चों, नेक्स्ट पढ़ते हम। एल आई पी, लिप। लिप मीन्स ओठ। अब देखिए बेटा, छोटी की अभी जहाँ पर छोटी की मात्रा के रूप में इसका उपयोग हो रहा है। अभी देखिए गौर से देखिए, सभी पे छोटी की मात्रा लगी हुई है। एफ आई जी, फिग। फिग, फिग मीन्स अंजीर। के आई डी, किड। किड मीन्स बच्चा। बी आई जी, बिग। बिग मीन्स बड़ा। एल आई डी, लिड मीन्स ढक्कन। एस एच आई एन ई, साइन। अब देखिए आई, देखिए बीच में आई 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 का उपयोग हो रहा है तो साइन। साइन मीन्स चमक।
TIME, टाइम, टाइम मीन्स समय। KITE, काइट, काइट मीन्स पतंग। NICE, नाइस मीन्स अच्छा। BITE, बाइट, बाइट मीन्स मधुर, मीठा, मधुर या मीठा। BIRD, बर्ड मीन्स चिड़िया। SHIRT, शर्ट, शर्ट मीन्स शर्ट या कमीज। GIRL, गर्ल, गर्ल मीन्स लड़की। SKIRT, स्कर्ट, स्कर्ट मीन्स स्कर्ट। जो लड़कियां एक प्रकार का वस्त्र पहनती हैं उसको स्कर्ट कहते हैं, और शर्ट लड़कियां और लड़के दोनों यूज कर सकते हैं। DIRT, डर्ट, डर्ट मीन्स गंदा। बेटा एक बार सभी लोग हमारे साथ साथ अक्षरों को दोहराएंगे। लिप, लिप मीन्स ओठ। फिग, फिग मीन्स अंजीर। किड, किड मीन्स बच्चा। बिग, बिग मीन्स बड़ा। लिड, लिड मीन्स ढक्कन। साइन, साइन मीन्स चमक। टाइम, टाइम मीन्स समय। काइट, काइट मीन्स पतंग। नाइस, नाइस मीन्स अच्छा। वाइट, वाइट मीन्स मधुर या मीठा। बर्ड, बर्ड मीन्स चिड़िया। शर्ट, शर्ट मीन्स शर्ट। गर्ल, गर्ल मीन्स लड़की। स्कर्ट, स्कर्ट मीन्स स्कर्ट। डर्ट, डर्ट मीन्स गंदा। अब यहाँ पर देखिए आ के रूम में यहाँ पर आई का जो उपयोग हुआ है वो किस में हुआ है? आ के रूम में, छोटा आ के रूम में। देखिए तो यहाँ पर आ, जैसे यहाँ पर बा है, बा ड, बर्ड, तो बेटा ब ड, तो बा को हम जब तोड़ेंगे बेटा तो किस में टूटेगा? बा और आ में। तो कहाँ है, किस में उपयोग हुआ? आई का उपयोग हमारा आ में हुआ है। किस में हुआ हमारा? आ में। अब बेटा हम कुछ शब्द दे रहे हैं घर से लिखने को, जिनको आपको घर से भर के लाना है। डी यहाँ पर बना आई। SH क्या होगा? डिस मीन्स। F यहाँ पर आई भरना SH, फिश, फिश मैंने क्या होगा? L यहाँ पर आई भरना आपको GST। यहाँ पर आपको हर जगह आई का उपयोग करना है। तो T यहाँ पर भरना है N, यहाँ पर N खाली जगह, यहाँ पर आपको आई भरना B, यहाँ पर L खाली जगह D, यहाँ पर आपको बीच में आई भरना है। L खाली जगह P, K खाली जगह T E, S खाली जगह T, F खाली जगह G H T। तो बेटा इन सभी में खाली जो जगह है यहाँ पर आपको आई भरनी है। तो कैसा रहा है आज का हमारा छोटा सा नन्हा सा मुन्ना सा प्यारा सा लेक्चर? पसंद आए तो लाइक करें, वरना डिसलाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी जिंदगी है, एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।